अगर आप हूवर डैम के नीचे स्केटबोर्डिंग करते हैं तो क्या होगा, चलिए बताते हैं। लेकिन उससे पहले प्लीज हमारे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। अगर आप डैम के नीचे स्केटिंग करते हैं तो ढलान आपको तेजी से गति देगा, जिससे आपकी स्पीड 50 से 90 मील प्रति घंटे या इससे अधिक पहुंच सकती है। अब डैम के संरचना के कारण नियंत्रण बनाए रखना बेहद मुश्किल हो जाएगा। यदि आप किसी तरह से नियंत्रण बनाए रहते हैं तो पहिए और डैम में घर्षण के कारण कुछ गर्मी उत्पन्न होगी। अब कुछ लोग सोचेंगे कि यह इतना गर्म हो सकता है कि स्केटबोर्ड या पैरों को जलाना शुरू कर देगा, लेकिन ऐसा नहीं है। आप तेजी से नीचे की तरफ गिरेंगे जिससे आपकी मौत हो जाएगी।